નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ સાતમો વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ સાતમો આ પાઠનું નામ છે બટે કહાની આ પાઠના અભ્યાસ સાથેના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ સાતમો વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ નામ છે બઢે કહાની અભ્યાસ પ્રશ્ન ઢાંચે કે આધાર પર કહાની કા કથન ઓર લેખન કીચીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં જે મુદ્દાઓ આપેલા છે જે વાંચીએ અને તે આધારે આપણે એક કહાની એટલે કે વાર્તા બનાવવાની છે તો ચાલો જોઈએ कहानी नाम छे नए वजीर का चुनाव अथवा चतुर बादशाह एक बादशाह था उसका वजीर बहुत बूढ़ा हो गया तो उसकी निवृत्ति का समय आया तब बादशाह ने वजीर के पद के लिए नए उम्मीदवार बुलवाए वजीर का पद बहुत इज्जत का था इसीलिए उनके लिए बहुत से उम्मीदवार आए उन सब की कठिन परीक्षा ली गई परीक्षा में सफल तीन उम्मीदवारों को बादशाह के पास भेजा गया उन्हें तीन में से किसी एक को वजीर चुनना था बादशाह ने बारी-बारी से तीनों को अपने पास बुलाया और प्रत्येक उम्मीदवार से एक ही सवाल पूछा मेरी और तुम्हारी दाढ़ी में एक साथ आग लग जाए तो तुम क्या करोगे इस प्रश्न के उत्तर में पहले उम्मीदवार ने कहा कि मैं अपनी दाढ़ी की आग बुझाऊंगा दूसरे उम्मीदवार ने कहा मैं पहले आपकी दाढ़ी की आग बुझाऊंगा तीसरे उम्मीदवार ने जवाब तीसरे उम्मीदवार का जवाब था मैं एक हाथ से आपकी और दूसरे हाथ से अपने दल की आग बुझाऊंगा तीनों के उत्तर सुनकर बादशाह ने कहा पहले उम्मीदवार की बात से लगता है कि वह स्वार्थी है दूसरे के जवाब से लगता है कि वह नादान है तीसरे जवाब से मालूम होता है कि वह बुद्धिमान है बादशाह ने तीसरे उम्मीदवार को ही नए वजीर के पद पर नियुक्त कर लिया ત્યાર પછી

त્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 5 નીચે دیے ગયે ચિત્ર કે આધાર પર કહાની કા નિર્માણ કીજીએ અહી જે આપણે ચિત્રો આપેલા છે તે ચિત્રોના આધારે આપણે કહાની એટલે કે વાર્તા બનાવવાની છે તો ચાલો જોઈએ વાર્તા કિસી જંગલ મે એક સિંહ રહેતા થા વ જંગલ મે રોજ કઈ જનવરો કા શિકાર કરતા થા ઇસી લિયે સબ જનવર ભયભીત ઓર ચિંતીત રહેતે થે એક દિન જંગલ કે પશુઓ ને মিলકર સિંહ સે પ્રાર્થના કી आप जंगल में शिकार के लिए ना निकले हम प्रतिदिन निश्चित समय पर एक जानवर आपके पास भेज देंगे अब निश्चित समय पर रोज एक जानवर सिंह के पास आने लगा एक दिन एक खरगोश की बारी आई उसने एक तरकीब सोची वह जान बुझ सिंह के पास देर से पहुंचा सिंह को बहुत गुस्सा आया उसने उससे देर से आने का कारण पूछा खरगोश ने कहा महाराज रास्ते में मुझे एक दूसरा सिंह मिल गया था वह मुझे मारकर खाना चाहता था उसे जल्दी वापस लौटने का वादा कर मैं आपके पास आया हूँ जंगल में दूसरा सिंह होने की बात सुनकर सिंह आपे से बाहर हो गया और गरज कर बोला चल दिखा मुझे कहा है वह दूसरा सिंह मैं अभी उसका काम तमाम करता हूँ खरगोश सिंह को एक गहरे कुएं के पास ले गया और बोला महाराज इसी में छिपाए दुष्ट सिंह ने कुएं में झाका कुएं के पानी में उसे अपनी परछाई दिखाई दी उसी को दूसरा सिंह समझकर वह कुएं में कूद पड़ा और डूबकर मर गया खरगोश की जान बच गई जंगल के दूसरे जानवरों ने भी राहत की सांस ली और खरगोश को धन्यवाद दिया सीख मड़े छे की ताकत से अकल बड़ी होती है जो काम ताकत से न हो उसे अकल से करना चाहिए त्यार प्रश्न नंबर छ प्यासा कौवा कहानी में कौवा मटका पानी पत्थर धूप जैसे पात्र वस्तुएं हैं ये सब कहानी की प्रतिक्रिया के रूप में अपनी प्यारी छोटी चाची को जो बताते हैं वह आप लिखिए धूप आप गजब हो गई चाची एक उठते कौए को हैरान करने की शरारत सूझी और में उस पर टूट पड़ी पल में ही उसका गला सूखने लगा और उसे जोरों की प्यास लगी उसने एक पानी का मटका देखा पर उसमें पानी खूब गहराई में था उसकी पहुंच के बाहर था मन ही मन सोचती थी, बच्चू अब क्या करोगे पर वह बड़ा अकलमंद निकला उसने पत्थर से पानी निकाला कौवा तो तेमनु आई लख्यु छे। मटका पानी। त्यार पत्थर प्रश्न नंबर सात शब्दों के पे जानकर उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए आदि तो आरंभ वाक्य इस कहानी का आदि और अंत बहुत रोचक है आदि अभ्यस्त मैं सुबह जल्दी उठने का आदि हूँ त्यार पछी अपेक्षा तो आशा मुझे आपसे यही अपेक्षा थी उपेक्षा तो ध्यान न देना उसने स्वास्थ्य की उपेक्षा की त्यार पछी त्रिजु छे असक्त कमजोर वाक्य बीमारी ने उसे असक्त बना दिया आसक्त तो मुक्त के आकर्षित वाक्य राजा सत्यवती पर आसक्त था गृह तो तेनो घर वाक्य यह हमारा नया ग्रह है ग्रह तो बुध शुक्र आदि ग्रह ग्रहों की तरह हमारी पृथ्वी भी एक ग्रह है पांच छे बाहर तो वसंत बागों में बाहर आई हुई है बाहर तो सीमा के पार लोगों घरों से बाहर निकल आए छठो छे शोक तो चस्का के रुचि वाक्य मुझे घूमने फिरने का शोक है शोक तो दुख पण थसे माँ के मरने पर उसे बहुत शोक हुआ त्यारछे स्वाध्याय बीरबल तो से पूछा बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है बीरबल ने क्या कहा होगा कहानी आगे बढ़ाइए तो चलो जो ये। एक दिन अरबर ने एक दिन अकबर ने बिरबल से पूछा बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है ने फौरन उत्तर दिया जहां पहान जहां पना दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली सूरज है अकबर ने पूछा कैसे तब बीरबल ने कहा हुजूर दुनिया में तीन ही बड़ी शक्तियां है हवा पानी और सूरज एक बार इन तीनों में बहस छिड़ गई है बहस छिड़ गई कि उनमें सबसे अधिक बलवान कौन है तब सूरज ने कोट पहन कर सड़क से गुजरने वाले एक यात्री की ओर संकेत कर कहा, जो इसका कोट शरीर पर से दे, वही सबसे अधिक बलवान है। हवा ने कहा, इसमें कौन सी बड़ी बात है अभी मैं उसका कोट उतारकर कर उतरवा कर बताती हूँ ऐसा कहकर हवा जोर से चलने लगी उसने तूफान का रूप ले लिया पर इससे वह आदमी अपने कोट को और कसकर पकड़ पकड़े रहा आखिर हवा ने अपनी हार मान ली अब पानी को अपनी ताकत दिखानी थी जोर की बरसात होने लगी यात्री एक घने पेड़ के नीचे खड़ा हो गया, गया, फिर भी वह भीग पर अपना कोट नहीं उतारा कोट के कारण उसकी कमीज और बनियान अधिक नहीं नहीं भिंगी पानी ने भी अपनी हार कबूल कर ली अब सूरज की बारी थी उसने जोर से तपना शुरू किया गर्मी से बेहाल होकर यात्री ने कोट उतारकर कंधे पर डाल दिया इसी तरह सूरज यात्री का कोट उतरना उतरवाने में सफल रहा उसने अपने को सबसे अधिक शक्तिशाली सिद्ध कर दिखाया अकबर बिरबल की बात सुनकर खुश हो गया त्यार पीछो प्रश्न छे गेंद स्कूटर के साथ कही चली गई उसके बाद गेंद के साथ क्या हुआ होगा सोचकर बताओ तो हिमें लख्यु छे જે તમારે આ પ્રમાણે લખવાનું રહેશે ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર કહાની જે મુદ્દાઓ આપેલા છે તે મુદ્દાઓના આધારે આપણે વાર્તા લખી છે તો ચાલો જોઈએ વાર્તાનું નામ લાલચી કુત્તા એક કુત્તા એક દિન ઉસે એક રોટી કા ટુકડા મિલ ગયા ઉસે મેં એક છોટી નદી કે પુલ પરસે ગુજર રહ્યા नदी के पानी में कुत्ते ने अपनी परछाई देखी परछाई को उसने दूसरा कुत्ता समझ लिया उसके पास भी रोटी का टुकड़ा था उसे दूसरे कुत्ते की रोटी छीनने की इच्छा हुई कुत्ते ने उस कुत्ते की ओर जोर से भौंकने के लिए जैसे ही मुंह खोला उसके मुंह की रोटी नदी के पानी में गिर पड़ी लालच में पड़कर उसने अपनी रोटी भी गवा दी